कायरोप्रैक्टिक एक वैकल्पिक चिकित्सा पद्धति है जो रीढ़ की हड्डी और जोड़ों के संरक्षण पर ध्यान केंद्रित करती है, जिनसे शरीर के कामकाज में सुधार और दर्द से राहत मिलती है। अपने हाथों या विशिष्ट उपकरणों का उपयोग करके उन्हें ठीक करने की कोशिश करते हैं। योगा, स्ट्रेचिंग और कुछ थेरेपी भी की जा सकती है।